कैसे हो आप सब? आज मैं आप सबके सामने हमारा पावरफुल प्रोडक्ट के बारे में कुछ बताने जा रही हूँ कि जब से मैंने ये लेना शुरू किया है तब से मेरी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो गई है और मैं कम बीमार पड़ रही हूँ। करेक्शन, आप बीमार ही नहीं पड़ रहे हो तो बोलो। ओके, तो मेरा बेटा को आपने सुन ही लिया होगा कि वो बोल रहा है कि आप बीमार ही नहीं पड़ रहे हो, और ये सब हुआ है हमारा पावरफुल प्रोडक्ट हेमोहिम से। जी हाँ, ये इम्यूनिटी को स्ट्रांग करता है और आपको कम बीमार करता है। तो आप रोज एक सैशे लीजिए।